अस्सलाम वालेकुम वीवर, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल SA टेक्निकल वर्क है। आप जैसे कि जानते हैं हम रोज़ एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होते हैं। तो दोस्तों आज एक सीलिंग फ़ैन की बात करेंगे। यह सीलिंग फ़ैन स्टेटर, इसको हमने ओपन किया हुआ है। ये स्टेटर आप देख रहे हैं, इसकी जो लीडें हैं दोस्तों जो ऊपर निकली हुई हैं, इसकी 4 लीडें होती हैं जो अंदर से डैमेज हो चुकी हैं। इसको हम कैंची की मदद से काटेंगे, न्यू लीडें इसके अंदर लगाएँगे। न्यू लीडें कैसे लगाएँगे इसमें आपने वीडियो में पूरा देखना है। इसका पूरी तरतीब आपने देखनी है, इसलिए कि इस काम की आपको मालूमात हो जाए कि इसको हम कैसे न्यू लीडें लगा के दोबारा इसको चलाएंगे। इसके बेरिंग भी हम चेंज करेंगे, बेरिंग चेंज करने का तरीका भी आपको सिखाएंगे इस वीडियो में। इसलिए आपसे गुजारिश है वीडियो पूरी देखें, मुकम्मल वॉच करें और दूसरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमने ये इसके ऊपर स्लीबें चढ़ी हुई हैं, स्लीबें इसकी ऊपर से उतारेंगे। 4 लीडें इसकी हैं, 2 रनिंग की लीडें होती हैं, 2 स्टार्टिंग की लीडें होती हैं। 4 लीडें टोटल होती हैं इसमें, और 2 कॉमन होके मेन तार बन जाती है, और 2 पीछे जो बचती हैं रनिंग स्टार्टिंग की एक वायर वो कैपेसिटर को लगती हैं। सबसे पहले हम इसकी लीडें चेक करेंगे और इसका बेरिंग डालेंगे। ये आप वीडियो में देखें, इंशाल्लाह मुकम्मल काम आपको ये हम चेक कर रहे हैं इसको। ये रनिंग की जो लीडें हैं चेक कर रहे हैं, जो बिल्कुल ओके, ये ठीक से काम कर रही है। तो अभी आपको इसका बेरिंग चेंज करने का तरीका दिखाते हैं, उसकी नई लीडें कैसे लगाएंगे वो तरीका आपको सिखाएंगे। जो भाई चैनल पे नए, चैनल सब्सक्राइब करते जाएं, बेल आइकॉन दबाते जाएं ताकि ऐसी मज़ीद वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। तो आप देख सकते हैं ये सीलिंग फ़ैन बेरिंग पुलर है, इसको सीलिंग फ़ैन बेरिंग पुलर बोलते हैं। बेरिंग को निकालने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं कि हम बेरिंग निकाल रहे हैं इसका, तो बेरिंग इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। ये देखें शिकंजा इसके अंदर बेरिंग के नीचे फंस चुका है। इसको हम ऊपर से रेंच की मदद से अच्छी तरह टाइट करेंगे और ये बेरिंग ऊपर की तरफ आ जाएगा। ये देख सकते हैं रेंच की मदद से हम इसको ऊपर से टाइट करेंगे, बेरिंग ऊपर आ जाएगा और इसकी जो चूड़ी है वो नीचे की तरफ ज़ोर देगी और बेरिंग जो है ऊपर की तरफ आ जाएगा। इस तरह हम इसको थोड़ा थोड़ा घुमाएंगे। दोस्तों इसके बेरिंग बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे, जिस वजह से हम इसके बेरिंग चेंज कर रहे हैं। दोनों बेरिंग हमने चेंज कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं सीलिंग फ़ैन का बेरिंग निकालने का तरीका बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। बेरिंग सीलिंग फ़ैन बेरिंग पुलर से आप इसको निकाल सकते हैं। ये देखें बेरिंग बाहर आ चुका है और ये पुलर आज़ाद हो चुका है। ये देखें हमने जो बेरिंग जो है वो बॉडी में डाल दिया है, और ये वाला बेरिंग जो है आप देख सकते हैं। ये बेरिंग जो हम निकालेंगे, ये भी बेरिंग ख़राब है नीचे वाला। इस तरह आप एक शाफ्ट की मदद से ऊपर इसको हिट करेंगे और बेरिंग नीचे की तरफ चला जाएगा। ये देखें बेरिंग निकल चुका है। अब हम न्यू बेरिंग इसके अंदर डालेंगे। ये देख सकते हैं पुराना बेरिंग हमने निकाल लिया है। आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से हम सीलिंग फ़ैन के अंदर न्यू बेरिंग लगाते हैं, पुराना बेरिंग निकाल के। तो ये आप देख सकते हैं, अब थोड़ी सी हम हल्का हल्का इसको हिट करेंगे और ये नया बेरिंग जो है इसके अंदर बैठाएंगे। तो इस तरह से हमने इसके अंदर बेरिंग बैठा लिया है। सीलिंग फ़ैन बॉडी के अंदर बेरिंग हमने बैठाया है, ये आप देख सकते हैं। ये दोनों बेरिंग हमने नए इसके अंदर डाल दिए हैं। अब दोस्तों इसके अंदर हम 4 वायर लगाएंगे, 2 रनिंग की, 2 स्टार्टिंग की। सबसे पहले हम चेक करेंगे रनिंग स्टार्टिंग में जो करंट, ये देखें स्पार्किंग हो रही है, इसका मतलब स्टार्टिंग कनेक्शन ठीक है। अब हम रनिंग कनेक्शन चेक करेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ भी हल्की सी स्पार्किंग आपको नज़र आ रही होगी, तो इसका मतलब है रनिंग के कॉइल भी ठीक है। तो टोटल 4 लीडें हमने लगानी है इसके अंदर। दोस्तों 4 लीडें हमने इसके अंदर डाल दी हैं। अब हम इस लीडों को हल्का हल्का काट के इसमें स्लीव डालेंगे। स्लीव डाल के जो 4 लीडें हमने 4 लीडें जो चेक की हैं उन 4 तारों के साथ 2 रनिंग की और 2 स्टार्टिंग की जो लगाएंगे। आप देख सकते हैं हमने लीडें जो लगा ली हैं, 2 रनिंग की, 2 स्टार्टिंग की, 2 जो नीली हैं वो स्टार्टिंग की है, 2 जो सब्ज़ हैं वो रनिंग की हैं। ये देख रहे हैं स्पार्किंग हो रही है, इसका मतलब लीडें ठीक है। ये आपको स्पार्किंग नज़र आ रही होगी दोस्तों। ये आप देख सकते हैं स्टार्टिंग की लीडें भी ठीक बोल रही हैं। अब दोस्तों हम लीडों को इकट्ठा करके
इसका शार्ट चेक करेंगे दोस्तों। एक स्टार्टिंग वाली वायर के साथ लगा के एक बॉडी के साथ लगाएंगे स्टेटर के साथ। अगर शार्ट होता है तो सीरीज बल्ब जो है वो चलना शुरू हो जाता है, तो पता लग जाता है कॉइल आपके शार्ट हैं या नहीं है। अब देख सकते हैं हमने लीडर डाल ली है इसके ऊपर हमने धागा लगा लिया है। इनको बांधना पड़ता है ताकि ऊपर वायर खींचने से तार जो है बाहर की जानिब ना आए। तो 4 लीडें हमने डाली हैं इसके अंदर। अब दोस्तों इसको हम आप देख सकते हैं कि काबिये से हमने इसको टांके भी लगाए हैं। बॉडी के अंदर इसको बैठाएंगे, ये आप देख सकते हैं थोड़ी शाफट लूज़ है दोस्तों, बैरिंग के अंदर सही अच्छी तरह बैठ नहीं रही है। इसको हम रेती की मदद से हल्का हल्का कट लगाएंगे। जैसे कि आपको वीडियो में देख रहा है ये रेती है, और रेती से हम इसको कट लगा रहे हैं हल्का हल्का, ताकि ये बैरिंग के अंदर अच्छी तरह फंस जाए और बैरिंग को अच्छी तरह ये घुमाए। इस तरह इसको हम रेती से कट लगाते हैं। जो काम खरादिया करता है हम इस तरह से वो काम खुद कर लेते हैं। इसको हल्का हल्का हम कट देंगे ताकि इसकी जो मोटाई है वो ज़्यादा हो जाए और ये बैरिंग के अंदर ये जो शाफट है अच्छी तरह बैठ जाए, फंस जाए। तो आप देख सकते हैं शाफट जो है वो फंस चुकी है बैरिंग के अंदर। अब हम बॉडी को नीचे से थोड़ा सा हीट करेंगे ताकि स्टेटर इसके अंदर अच्छी तरह बैठ जाए। तो आप देख सकते हैं इसमें जो प्ले थी वो ख़त्म हो गई है। जो रेती से हमने काम किया है, इसको कट लगाएं, प्ले ख़त्म हो गई। अब ऊपर वाली बॉडी इसकी लगाएंगे। अब थोड़ी सी हम इसको हीट करेंगे ताकि बैरिंग जो है ऊपर वाली बॉडी में बैठ जाए। तो आप देख सकते हैं बॉडी अपनी जगह बैठ जाए। निशान हमने बराबर रखने हैं ऊपर वाली बॉडी और नीचे वाली बॉडी का। अब हम इसके 3 स्क्रू जो खोले थे हम वो दोबारा लगाएंगे इसके ऊपर। ये आप देख सकते हैं ये हम पहला स्क्रू लगा रहे हैं इसका। तो इस तरह से हमने इसके 3 स्क्रू टाइट करके फिर इसके ऊपर हम जिसका डंडा लगाएंगे, उसका लॉक लगाएंगे। लॉक कहाँ पे लगाना है, कहाँ से मजबूत करना है आपने वीडियो में देखना है, वरना पंखा आपका नीचे भी गिर सकता है। जो लॉक होते हैं इसके लाजमी आपने अच्छी तरह टाइट करने होते हैं, और पेज इसका कौन कौन से टाइट करने हैं आपने वीडियो में देखना है। ये 3 पैच आपने बराबर टाइट करने हैं ताकि स्टेटर जो है अपनी जगह पे अच्छी तरह बॉडी जो है बैठ जाए। तो आप देख सकते हैं तीनों स्क्रू हमने अच्छी तरह टाइट कर लिए हैं। बॉडी को थोड़ा सा हल्का सा मारेंगे ताकि इसमें जो सख्ती है वो ख़त्म हो जाए। देखें बिल्कुल स्टेटर अब इजी घूम रहा है। अब हम इसका डंडा लगाएंगे, इसके लॉक लगाएंगे, इसके पेज कौन से आपने अच्छी तरह टाइट करना है आपने इस वीडियो में देखना है। ये 4 तारें जो हम इसके डंडे के ऊपर की तरफ लेके जाएंगे, फिर इसके कैपेसिटर के कनेक्शन कैसे होंगे वो भी आप देखें इंशाल्लाह। इस वीडियो में आपको पूरा तरीका समझाया जाएगा। सीलिंग फ़ैन का आपने घर में कैपेसिटर ख़राब हो जाए तो किस तरह आपने लगाना है वो भी आप इस वीडियो में सीख सकते हैं। अच्छी तरह चूड़ी को हमने बराबर बैठाना है ताकि चूड़ी जो है पूरी तरह अच्छी तरह बैठ जाए। इस पेज को हमने अच्छी तरह टाइट करना है क्योंकि यही पेज जो होता है अच्छी तरह इसको पंखे के स्टेटर को काबू कर रखता है। तो इसमें लॉक वाला ऑप्शन नहीं है दोस्तों, तो इसमें पेज अच्छी तरह आप टाइट करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं 4 वायर हैं, 2 सब्ज़ हैं और 2 ग्रीन हैं। और रनिंग स्टार्टिंग 4 वायर हैं, 2 सब्ज़ 2 ग्रीन है। और इसको हम एक एक तार रनिंग स्टार्टिंग की आपस में कॉमन करेंगे। ये देख सकते हैं कैपेसिटर हम इसके अंदर लगाएंगे। रनिंग स्टार्टिंग की एक एक तार हम कॉमन करेंगे और दोनों को जोड़ देंगे, और ये जो पीछे एक एक वायर बचेगी उनको हम कैपेसिटर के साथ लगाएंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है कि एक सब्ज़ नीली तार लगाएंगे कैपेसिटर के साथ, एक सब्ज़ तार लगाएंगे और 2 जो दूसरी तारें आपस में कॉमन कर देंगे, वो मेन तार बन जाएगी। और नीली तार की तरफ स्टार्टिंग की तरफ से हमें पंखे को सीधा चलाना है, रनिंग की तरफ से नहीं चलाएंगे। रनिंग की तरफ चलाएंगे तो फिर पंखा हीट अप जल्दी होगा। तो आप देख सकते हैं दोनों तारें हमने कॉमन कर दी, रनिंग स्टार्टिंग के एक एक और एक एक हमने कैपेसिटर के साथ लगा लिए। 4 तारों का काम मुकम्मल हो गया। ये आप देख सकते हैं पंखा हमने चलाया है और पंखा बिल्कुल ये आप देख सकते हैं ओके हो चुका है।
तो इस तरह से दोस्तों आप अपने सीलिंग फैन को ठीक कर सकते हैं। आपने स्टार्टिंग वायर की तरफ से, नीली की तरफ से इसको सीधा चलाना है। नीली वायर हमने स्टार्टिंग की तरफ लगाई थी, तो इसलिए हमने यहाँ पे नीली की तरफ से पंखे को सीधी स्पीड में चलाना है। अब दोस्तों हम एक तार लेंगे, तार को हम इसके साथ जोड़ेंगे और ऊपर की तरफ निकालेंगे डंडे से, ताकि ऊपर जो छत से 2 वायर आती हैं प्लस मैंने उस ऊपर इसके आसानी से लग जाए। तो आप देख सकते हैं तारें हमने छील ली है। एक तार हम नीली तार की तरफ लगा रहे हैं, यह स्टार्टिंग वाली वायर है। स्टार्टिंग वायर से हमने पंखे को सीधा चलाना है, और दूसरी तार हम जो रनिंग स्टार्टिंग कॉमन की है उसके साथ लगा देंगे। और अब दोस्तों इसको हम अच्छी तरह टैपिंग कर देंगे, ताकि इसमें कोई जोड़ नंगा ना रह जाए। नंगा रहेगा तो पंखा शॉर्ट होगा। आप देख सकते हैं अच्छी तरह हम इसको टैपिंग करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कैपेसिटर को हमने अच्छी तरह टैपिंग कर लेनी है। तो अभी आपने जाना कहीं नहीं है, आपने वीडियो पूरी देखनी है, और अभी हम पंखा आपको चला के चेक कराएंगे। तो दोस्तों हमने इसको टैपिंग कर ली। अब हम इसको कैपेसिटर को इसके जो अंदर इस पर बैठाएँगे कैपेसिटर को। ये आप देख सकते हैं अच्छी तरह बैठाना है, और ऊपर इसके हम टैपिंग करेंगे। ये 220 की तार हम ऊपर की तरफ डाल रहे हैं, डंडे से ऊपर निकल जाए, ताकि आप आसानी से इसके कनेक्शन कर लें। तो अभी हम इसको आपको चला के चेक कराएंगे। तो देख सकते हैं आप, ये हम टैप कर रहे हैं ताकि कैपेसिटर अच्छी तरह अपनी जगह पे बैठ जाए। ये तारे शारे आपने इसके अंदर टैपिंग के अंदर कर लेनी है। इसका नट आपने अच्छी तरह दोबारा चेक कर लेना है। अब दोस्तों हम इसको आपको चला के चेक कराते हैं। ये ऊपर से हम तारें छील रहे हैं इसकी, 220 पे ट्रैक लगा के अभी चेक कराएंगे। जब हम 220 की तार लगा रहे हैं ऊपर, तो अभी हम इसको उठा के आपको चेक कराते हैं कि सीलिंग फैन को आप बिना वाइंड किए हुए कैसे ठीक कर सकते हैं। तो बैरिंग डालने का तरीका, पंखे को बंद करने का तरीका, कैपेसिटर लगाने का तरीका, इस वीडियो में सब आप दोस्तों को शेयर किया गया। आपसे गुजारिश है मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। अल्लाह हाफिज़।